किट्टू के पास एक प्यारा सा पेट डॉग था जिसके बिना किट्टू कहीं पे भी नहीं जाता था। पर एक दिन उसका फ्रेंड लोमरू उसके घर पे आता है, पर किट्टू का पेट डॉग लोमरू को दौड़ा दौड़ा के काटता है, जिससे किट्टू बहुत गुस्सा होकर पेट डॉग को घर से निकाल देता है। बेचारा पेट डॉग घर के बाहर रात तक रोता बैठा रहता है। पर तभी शेरू जाके सीसीटीवी फुटेज देखने लगता है, जिसमें लोमरू असल में किट्टू को मारने के लिए चाकू लेके आ रहा था। इसलिए पेट डॉग लोमरू को दौड़ा दौड़ा के काटता है, जिसको देखकर रोता हुआ शेरू पेट डॉग को ढूंढने जाता है। घर के बाहर जाने पर गेट के पास बेचारा बैठकर रो रहा था, जिसको शेरू गले लगाता है और फिर दोबारा ऐसा कभी नहीं करता। वैसे क्या आपने वीडियो में कुछ नोटिस किया?